लॉस एंजलिस में 7 जनवरी को लगने वाली आग पर ताहाल काबू न पाया जा सका। अब तक 27 अफराद हलाक हो चुके हैं। तकरीबन 40,000 एकड़ से ज्यादा रकबा जलकर राख हो गया। जनूबी कैलिफोर्निया में तेज हवाओं के एक और ताकतवर सिलसिले की पेशगोई की गई है, जिससे आग की शिद्दत में फिर इजाफे का खदशा है। लॉस एंजलिस में 7 जनवरी को लगने वाली आग पर ताहाल काबू न पाया जा सका। अब तक 27 अफराद हलाक हो चुके हैं। तकरीबन 40,000 एकड़ से ज्यादा रकबा जलकर राख हो गया। जनूबी कैलिफोर्निया में तेज हवाओं के एक और ताकतवर सिलसिले की पेशगोई की गई है, जिससे आग की शिद्दत में फिर इजाफे का खदशा है।